चंद्रयान-3 की सफलता के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो अब सूरज पर रिसर्च के लिए 2 सितंबर को आदित्य L1 मिशन लॉन्च किया, जो करीब 126 दिन बाद जनवरी 2024 में L1 पॉइंट तक पहुंच जाएगा और भारत के लिए सूर्य के बड़े बड़े राज खोलेगा। इससे पहले दूसरे देशों के द्वारा अब तक सूर्य पर कुल 22 मिशन भेजे जा चुके हैं। इसमें कई देशों ने सफलता भी हासिल की है। मिशन पूरा करने वाले देशों में अमेरिका, जर्मनी, यूरोपियन स्पेस एजेंसी शामिल हैं। भारत के आदित्य L1 के सफलतापूर्वक लॉन्च के बाद YouTube पर तेजी से सूरज की आवाजों वाली वीडियो वायरल हो रही है। दावा किया जा रहा है ये सब आवाजें नासा द्वारा जारी की गई हैं। कोई आपको सूरज की असली 6 आवाजें सुना रहा है, तो कोई 5, तो कोई 3 असली आवाजें सुनाने का दावा कर रहा है। आप में से काफी ऐसे लोग होंगे जो इस बात को सच मान गए होंगे कि ये सब आवाजें असली हैं। लेकिन सच ये है कि ये सब आवाजें फर्जी हैं। नासा द्वारा ऐसे कोई 5-6 आवाजें तो जारी नहीं की गई हैं, लेकिन हाँ, नासा ने एक असली आवाज जरूर शेयर की थी। क्या सूर्य की अपनी कोई आवाज है? अगर हाँ, तो वो आवाज कैसी है? आज की वीडियो में हम आपको सूर्य की बिल्कुल असली आवाज सुनाएंगे, जो खुद नासा द्वारा जारी की गई है, और हम बाकी YouTube वीडियो जैसे हवा में बात भी नहीं करेंगे। तो चलिए सुनाते हैं आपको सूरज की असली आवाज। सूर्य की आवाज को अच्छे से समझने से पहले ये जानना भी जरूरी है कि आखिर इसे रिकॉर्ड कैसे किया गया। ये काम नासा के वैज्ञानिकों ने किया है, जहां इस मिशन को पूरा करने में वैज्ञानिकों को करीब 20 साल का वक्त लग गया। सवाल ये भी है कि सूर्य की आवाज आखिर आती कैसे है? बिना वायुमंडल के नासा ने सूर्य की इन आवाजों को रिकॉर्ड कैसे किया? आइए जानते हैं। सूरज पर सबसे ज्यादा मिशन भेजे हैं नासा ने। नासा ने अकेले 14 मिशन भेजे हैं अब तक सूर्य पर। सूरज पर रिसर्च के मामले में नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने सबसे अधिक काम किया है। पार्कर सोलर प्रोब ने सूर्य के आसपास से 26 बार उड़ान भरी है। सूर्य के अध्ययन में अभी तक सबसे कमाल का काम किया है नासा के पार्कर सोलर प्रोब मिशन ने। ये सूर्य के सबसे करीब पहुंचने वाला एकमात्र अंतरिक्ष यान है। पार्कर सोलर प्रोब को नासा ने 2018 में अंतरिक्ष में रवाना किया था। 3 साल बाद नासा ने 14 दिसंबर 2021 को बताया कि पार्कर सोलर प्रोब सूर्य के ऊपरी वायुमंडल से होकर गुजरा था, जिसे कोरोना कहते हैं। इस दौरान पार्कर सोलर प्रोब ने वहां आवेशित कणों के नमूने लिए और सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र की जानकारी जुटाई। ये पहली बार था जब किसी अंतरिक्ष यान ने सूर्य को टच किया। इसी दौरान नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने इन आवाजों को सूर्य के वातावरण, गैस और उसमें होने वाले विस्फोट को मिलाकर बनाया है। नासा के वैज्ञानिकों ने 20 साल लगातार मेहनत करने के बाद ये आवाज रिकॉर्ड की थी। ये सूर्य की चाल में हो रहे बदलावों और उनमें से निकलने वाली सौर लहरों और विस्फोट की वजह से आती है। सूर्य से लगातार आवाजें निकलती रहती हैं। इस आवाज को आप खुले कान से सुन सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको बेहद ध्यान से सूरज के इतने करीब तो जाना ही होगा जितने में आप जलकर खाक ना हो जाएं। नासा के वैज्ञानिकों ने बताया है कि अगर आप सूर्य की सतह पर बह रहे लावे और आग की लहरों को देख सकते हैं, तो आप उनसे निकलने वाली आवाज सुन सकते हैं। आइए आपको अंत में छोड़ जाते हैं नासा द्वारा जारी की गई सूर्य की असली आवाज के साथ।
आपको सूर्य की असली आवाज सुनकर कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में जरूर शेयर कीजिए। आगे भी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी, इसलिए अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जल्द ही मिलेंगे ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ और आपको कुछ अच्छा सिखाएंगे।